किसान मित्रों, आप सभी भाइयों का हमारे चैनल आर के गोट फार्म चतरा झारखंड में स्वागत है। अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर ले। किसान मित्रों, अभी जो मौसम चल रहा है बारिश का, तो कभी धूप कभी बारिश कभी नमी, तो ऐसे मौसम में बकरियों में सर्दी जुकाम की बहुत ज़्यादा से प्रॉब्लम आ रही है। मैं आपको होम्योपैथिक मेडिसिन दो तरह के बताऊंगा। इसका प्रयोग या उपयोग करके अभी जो सर्दी जुकाम बुखार हो रहे हैं उससे ठीक कर सकते हैं। बहुत बड़ी समस्या है, फील्ड में आ रही है कि बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि सर बिना मौसम के ये सब समस्या आ रही है। सर्दी यदि हम देखें कि जाड़े में सर्दी जुकाम लग सकते हैं, लेकिन अभी जो लग रहे हैं वह मुश्किल से ठीक हो पा रहे हैं। तो जो भी देसी इलाज कर रहे हैं और जो भी एलोपैथिक मेडिसिन पशु चिकित्सा की सलाह से दे रहे हैं, उसके साथ ये जो मेडिसिन बताने जा रहा हूँ इसका इस्तेमाल करके बेटर रिजल्ट ले सकते हैं। पहला मेडिसिन हमारा जो है होम्योपैथिक में, जो आप स्क्रीन के माध्यम से देख पा रहे हैं, ब्रायोनिया एल्वा 200 पोटेंसी में लेना है। ब्रायोनिया एल्वा यह खांसी के लिए बहुत शानदार है, लेकिन श्वसन तंत्र के अंदर जो प्रॉब्लम है उसमें ये बहुत अच्छा काम करता है। डोज की बात करें तो 5-5 ड्रॉप सुबह शाम 20 से 25 kg पर। बहुत ज़्यादा तकलीफ है तो आप 10-10 ड्रॉप दिन में 3 बार दे दीजिए। छोटे बच्चे में यानी 2 से 3 महीने के बच्चे में 2-2 ड्रॉप 3-3 ड्रॉप भी दे सकते हैं। दूसरी मेडिसिन है वह है आपको बेलाडोना 200 पोटेंसी में, इसे भी लेना है। स्क्रीन पे आप देख रहे हैं बेलाडोना। यह बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण पूर्वक मेडिसिन है। दर्द सूजन बुखार के लिए जो अभी चल रहे हैं वह दर्द सूजन बुखार ही चल रहा है, तो ऐसी स्थिति में इसे इस्तेमाल करेंगे और इस्तेमाल करना अनिवार्य हो जाता है। डोज की बात करें तो सेम 2 से 5 बूंद सुबह शाम 20 से 25 kg पर, और अगर उससे एभव है तो आप 10-10 ड्रॉप 3 टाइम कर सकते हैं। छोटे बच्चे में सेम 2 से 3 ड्रॉप सुबह शाम आप इसको देंगे तो आपको रिजल्ट बहुत ही शानदार मिलेगा। आपको एलोपैथिक के साथ अगर होम्योपैथिक कर रहे हैं और उसके साथ ये भी अगर देंगे तो बहुत जल्दी रिकवर होगा, बहुत अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। यदि इसका इस्तेमाल करते हैं तो बहुत अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा ही मिलेगा। होम्योपैथिक का भी बहुत बड़ा रोल हमारे बिन मौसम के समस्या आने पर है, और बकरी फार्म में होम्योपैथिक का जो रोल है बहुत ज़्यादा बड़ा दर्जा शामिल होता है। तो इतना ही कहते हुए अपने वाणी को विराम देता हूँ। जय हिंद, जय जोहार, वंदे मातरम। फिर मिलेंगे नए टॉपिक के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।